ये भाई आज बनाने वाले हैं भाई ट्रैक्टर के पीछे वाली लाइट बोर्ड। तो भाई जब तक ये बना रहे हैं जब तक आपको क्या करना है, बस इस डिस्प्ले पे डबल टैप करके वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। भाई ये दो काम कर दीजिए भाई। कंप्लीट ट्रैक्टर का वीडियो देखना है भाई चैनल पे जाकर के देख सकते हैं आप। और देखिए ये बन गई है भाई पीछे वाली लाइट ट्रैक्टर की, जो कि ये लगाने वाले हैं। और भाई देखिए भाई इनने हीटिंग करके उसमें भाई बल्ब भी फिट कर दिया है। और भाई इसका कंप्लीट वीडियो अगर आपको देखना है भाई तो सुखवीर इसके यूट्यूब चैनल पर जाकर के आप देख सकते हैं। देखिए भाई ये कैसे बाहर फिटिंग होने लगी, देखिए भाई जलने भी लगा है भाई।